أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَّا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ آمَنْتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ بل انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 6 سورۃ الانعام کی 3 آیات مبارکہ آیہ نمبر 68 69 اور 70 یہ شامل ہیں اور ان آیات مبارکہ میں آج کا ایک اہم سوال سمجھ لیجئے کہ انسان کو کیسی مجلس اختیار کرنی چاہیے، کن لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا چاہیے، جس کو وہ ایک مثال دیا کرتے ہیں کہ خربوزہ خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑ جاتا ہے۔ انسان جیسی صحبت اختیار کرتا ہے، جیسے لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، ویسے ہی اس کے اوپر رنگ چڑھ جاتے ہیں، اور جس کو کہتے ہیں کہ جی ویسے ہی اس کی بولی ہو جاتی ہے، اس کا بولنے کا انداز ہی ویسا ہو جاتا ہے، اس کا سوچنے کا انداز بھی ویسا ہو جاتا ہے۔ بڑوں سے ہم نے سیکھا ہے کہ اگر آپ جو عطار ہوتا ہے، عطر بیچنے والا ہوتا ہے، اس کی شاپ پہ اگر آپ جاتے ہیں، آپ خوشبو نہ بھی خریدیں تو آپ کو خوشبو آ ضرور جاتی ہے۔ آپ لوہار کے پاس جاتے ہیں، اس کی بھٹی پہ آپ نے نہ بھی کچھ خریدنا ہو تو آپ کو دھواں ضرور ملتا ہے۔ جیسے لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں، ویسا کچھ نہ کچھ انسان کے اوپر رنگ اور کلر ضرور آ جاتا ہے۔ اس کے اوپر بات ہوگی آج کے اس درس میں شامل آیات مبارکہ کی روشنی میں، لیکن اس سے قبل جو گزشتہ درس میں شامل آیات مبارکہ گزری، جس میں اللہ جل شانہ عمن والہ کی حیبت، اللہ رب العزت کی عظمت، حق تعالی شانہ کے جلال کا تذکرہ ہوا، وہ اپنے بندوں پر غالب ہے، حاکم ہے، غنی ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ فرمایا کہ یہ تو آقا کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا ہے، اور اللہ رب العزت نے یہ وعدہ کر دیا کہ جب تک محبوب آپ ان میں ہیں تو اللہ ان کے اوپر عذاب نہیں بھیجے گا۔ عذاب سے مراد اجتماعی عذاب، جب تک ان کے اندر استغفار کرنے والے لوگ موجود ہیں تب تک اللہ رب العزت ان کے اوپر عذاب نہیں بھیجے گا۔ دو وجہ سے، آقا کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود با مسعود، اور دوسرا ان میں اللہ اللہ کرنے والے، اللہ کو یاد کرنے والے، راتوں کو رونے دھونے والے، توبہ اور استغفار کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ ورنہ فرمایا کہ اللہ تو اس پر قادر ہے، اَن يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّن فَوْقِكُمْ أَوْ مِّن تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ، تمہارے اوپر سے عذاب بھی بھیج سکتے ہیں، نیچے سے عذاب بھی بھیج سکتے ہیں۔ اور عذاب کی اللہ رب العزت نے یہاں پہ تیسری صورت بھی بیان فرمائی، تین صورت، اوپر سے عذاب کی مختلف صورتیں۔ سید اللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، من فوقکم، اوپر سے عذاب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت ظالم، جابر، بے رحم، سخت دل، تنگ دل، مفاد پرست حکمران تمہارے اوپر مسلط کر دیتا ہے۔ جس کو عربی میں کہا جاتا ہے اعمالکم عمالکم،
तुम्हारे अमाल तुम्हारे उम्माल हैं, उम्माल आमिल की जमा है, आमिल कदीम अरबी में गवर्नर को कहते हैं या हुक्मरान को कहते हैं जो कि स्याह सफेद का मालिक होते हैं। फरमाया तुम्हारे अमाल तुम्हारे ऊपर हुक्मरानी करते हैं, क्या मतलब? वो जो मिशकात शरीफ की हदीस पाक है, कमा तकोनू ना कजालिक युअम्मर अलैकुम, जैसे तुम अमाल ऊपर भेजते हो अल्लाह की तरफ से वैसे तुम्हारे लिए फैसले उतरते हैं। महंगाई महंगाई का रोना छोड़ दो, जैसे अमाल ऊपर जाते हैं आसमानों से वैसे फैसले होते हैं। मंडियों के भाव जो है वो आसमान से तय होते हैं। ऊपर वाले को राजी करो, नीचे वालों के साथ जो जुल्म व सितम हो रहे उसके दरवाजे खुद ब खुद बंद होते चले। बच्चा बगल में ढंडोरा शहर में, फैसला और उसकी कुंजी वो हम में से हर एक के हाथ में। अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजामंदी वाले आमाल करना शुरू कर दें, नाराजगी वाले आमाल को तर्क कर दें। आका करीम सैयदुल मुरसलीन हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को जिंदा करना शुरू कर दें, मुआशरा खुद ब खुद तब्दील होना शुरू हो जाए। फरमाया कि अल्लाह चाहे तो तुम्हें इस तरह के अजाबों में जो है वो डाल दे, और यल फरमाया उमिन तहती अर्जुलिकुम, या नीचे से अजाब भेजे। नीचे से अजाब की एक सूरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने यह बयान फरमाई है कि जो मातहत तबका है, फरमाया कि खाइन हो, बददयानत हो और नाकाबले एतिमाद हो, रिश्वत सतानी, झूठ, अपने ईमान को भेजना, शहादत ज़ूर, ये सारा कुछ उनकी हड्डियों के अंदर रच बस गया है, उनके रूए रूए में ये चीज़ आ गई है। फरमाया कि अल्लाह की तरफ से आज़ाब है, ऊपर से आज़ाब जालिम हुक्मरान, नीचे से आज़ाब जो मातहत तबका है वो बेवफा है, खाइन है, गद्दार है और बददयानत है। ये अल्लाह की नाराज़गी की अलामत है। पूरी कौम को इज्तमाई तौर पर तौबा करने की ज़रूरत है, पूरी कौम को इज्तमाई तौबा। इज्तमाई तौबा के ऊपर जो कौम के साथ अल्लाह का मामला होता है वो अलग तरीक़ा होता है, उसका मेथड अलग होता है, उसकी साइंस अलग होती है। इनफरादी तौर पर किस शख्स की खुशहाली और बदहाली का मामला, उसकी साइंस अलग होती है। जो इज्तमाई तौर पर किसी कौम के साथ मामला, उसकी जो वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल है, जब हम कुरान मजीद को पढ़ते हैं, यू फाइंड इट इन सूरह नूह। सूरह नूह के अंदर जो कौम नूह का जो मामला है, इसमें रब्बुल इज्जत ने कौमी सतह पर कैसे कौमों के साथ रब्बुल इज्जत की ज़ात डील करती है, उसका तज़किरा वहाँ पर है। इज्तमाई तौबा के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहाँ पर कुछ इनामात का तज़किरा किया है, जिसमें से हर हम में से हर एक शख्स ख्वाहिश रखते कि अमन भी मिल जाए और इसी तरह से ज़रूरियात ज़िंदगी भी वाफिर हों, रिसोर्स से हम फ़ायदा उठाने शुरू। पूरी कायनात अल्लाह की है, सारी मखलूक़ात अल्लाह की, उससे फ़ायदे की शक्लें कब निकलेंगी? जब अल्लाह चाहिए। उसके लिए फरमाए कि इज्तमाई तौबा और इस्तिग़फ़ार, सूरह नूह हम में से हर एक पढ़ सकते हैं। आजकल तो कुरान मजीद को पढ़ने के ज़राए इतने ज़्यादा आ गए, जहाँ से मर्जी बैठ के पढ़ सकते हैं इंसान, आपकी फिंगर टिप के नीचे है पूरी दुनिया, पूरा जहान, सारा कुछ। ज़राए इल्म इतने ज़्यादा जो है वो वसी हो चुके। फरमाया कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत नाराज़ होते हैं, अजअलुल मुल्क फी सुफहाई, हुकूमत बेवकूफ़ लोगों जिनको पता ही नहीं है हुकूमत का मफहूम क्या होता है, ये आवाम की खिदमत होती है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, अल्लाह की तरफ से अमानत है, चंद रोज़ा ये मौका है, उसके बाद फिर दुनिया में भी एहतसाब होना वो आखरत में ज़रूर है, बाज़ दुनिया में भी होते हैं। अदल व इंसाफ फ़कत हशर पे मौकूफ़ नहीं है, ज़िंदगी ख़ुद भी गुनाहों की सज़ा देती है। फ़ी सुफहाई, बेवकूफ़ लोगों, बेवकूफ़ यहाँ से मुराद वो बेवकूफ़ नहीं आ रहा है बंदे बेवकूफ़, वो नहीं, सफ़ी से मुराद ये है कि जो दूर अंदेश ना हो, हुक्मरान को दूर अंदेश होना होता। सुफहा फरमाया कि उनके पास हुकूमत है, बादशाहत उनके पास है, वलमाल फी बुखलाई, माल सारा चला गया जनाब बखीलों के पास, वो अकाउंट से अकाउंट्स भर रहे हैं और अकाउंट्स भी अपने सेव कर रहे हैं। फरमाया कि बारिशें बेवक्त हैं, अब सोचे उस कौम का क्या होगा। और जब राज़ी होते हैं अल्लाह की ज़ात किसी कौम से, फरमाया कि अजअलुल मुल्क फी हुलमाइह, हलीम उत्तबा लो, दूर अंदेश लो, रहम दिल लो, जो अपना नहीं सोचते।
जो खलके खुदा का सोचते हैं। हलीम उत्तवा लोग हों, हकूमत उनके पास, माल सखियों के पास, खुले दिल दर्द दिल रखने वाले लोगों के पास। बारिशें वक्त, कहाँ गई वो महंगाई, कहाँ गई वो तकालीफ के जिनका लोग रोना रोते। फरमाया कि ये होता क्यों है, जब हमारे बच्चों जवानों की तरबियत ख़राब होती, वो एम्बिशियस हो जाते, ओवर एम्बिशियस हो जाते, उनको ये लगता है कि मालो दौलत होगा तो 30-35-40 साल के बाद मैं एक कामयाब ज़िंदगी गुजारूँ। कामयाबी का तसव्वुर, कॉन्सेप्ट ऑफ सक्सेस को हमने इंतहाई गंदा करके वो अपने बच्चों को पिला दिया, बड़ा होकर बहुत बड़ा ऑफिसर बनूँ। कितना ऑफिसर बनेगा तू, कितने लाख कमा लेगा? अच्छा तू इतने लाख कमा लेगा, बाबा जी कहते हैं कि जी मेरा एक बेटा लंदन में है, एक ग्लासगो में है, एक फ्रांस में है, एक फलां जगह पे है। अच्छा बाबा जी आप किधर हैं? जनाब मैं पहली साफ में होता हूँ। अच्छा जी, वो बिल आखिर जब इंतकाल की खबर आती है, दो दिन मैयत पड़ी हुई है सर्दखाने में, अजीज रिश्तेदार इकट्ठे हो रहे हैं, बड़ा बेटा जनाब उसकी फ़्लाइट डिले है, वो जब आएगा हामता कामता वो बेचारा पहुंचेगा, क्योंकि बाबा जी ने पूरी ज़िंदगी उसको ये तो सिखाया ही नहीं है कि जनाजा भी बेटा पढ़ना होता है, जनाजे को कंधा देने का ये सवाब होता है, जनाजे की ये चार तकबीरें होती हैं उसको ऐसे पढ़ाया जाता है। अब जनाब वो मौली साहब ने तो जाहिर है उसकी जिम्मेदारी है, तो उन्होंने तो करना ही करना है, रब्बुल इज्जत कबूल फरमाई। तो अब उसको जनाजा, इतनी डिग्रियाँ किस काम की हैं अगर जवान बेटा बाप का जनाजा नहीं पढ़ा सकता? क्या फ़ायदा बूढ़े बाप का कि जवान बेटा अगर उसकी लाश सामने है तो उसका जनाजा नहीं पढ़ा सकता? उसको ढारस कैसे मिलेगी? पूरी ज़िंदगी रोते रहते हैं, ढारस कैसे मिलेगी? जब अपने हाथों से इस अंदाज में अल्लाह के हवाले करोगे, मैं कहता हूँ उसकी मगफरत में ही शक कोई नहीं। वैसे तो हुज़ूर पाक अलैहि सलाम ने फरमाया कि जिस पर 40 लोग कलीमा गो इकट्ठे हो जाए, जिस जनाजे पर जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराते, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा है कि उसकी मगफरत कर दी जाए। लेकिन इमेजिन करें, कुड यू इमेजिन इफ कि अगर बाप बेटे का जनाजा पढ़ाए या जवान बेटा बाप का जनाजा पढ़ाए तो वो मंजर कैसा होगा, उसकी अल्लाह के साथ लिंक कैसा होगा? क्योंकि रोज सीधी निकलती है, सात आसमान चीते हुए अल्लाह के दरबार में सजदा करती है। अगर उसके बाद इमीडिएटली जवान बेटे की दुआ पीछे पहुंच जाए कि अल्लाह तो इसकी मगफरत कर दे, और उसके साथ 40 लोग भी तौहीद परस्त इकट्ठे हो जाएं, तो सोचें कि ऐसी मैयत की मगफरत में कोई शक रह जाए? हरगिज़। नतीजा क्या है? सोहबत खराब है, दीन से दूरी है। एक होती दीन से दूरी, अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट फेज में दाखिल हो रहे, वो है दीन दुश्मनी, मुदाहनत, दीन को हल्का लेना, समझाने वाले को बुरा समझना, उसको तनकीद की जद में लेकर के आना। फरमाया महबूब उम्मत को बता दीजिए, वही इज़ा रअयत अल्लज़ीना यखूज़ूना फ़ी आयातिना, जब आप देखें ऐसे लोगों को जो हमारी आयात में मनफी तरीके से उसके अंदर गोता लगाते हैं, यानी उसको क्रिटिसाइज करते हैं, या उसमें से अपने मतलब की चीज़ें निकालते हैं, या उसके मफहूम को बिगाड़ते हैं, फ़अरिज़ अन्हु, आप उनसे एराज़ करें, ऐसे लोगों की सोहबत इख्तियार न करें, हत्ता यखूज़ू फ़ी हदीसिन गैरी। अगर हम आज एनालिसिस करें अपने तालीमी इदारों का, HEIs का, क्या होता है उसके मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के क्लासेस में क्या होता है? बच्चे एथियस्ट बनते, खुदा से दूर होते, बूढ़ा बाप पूरी जिंदगी कमाई है, कमर टेढ़ी हो चुकी है, लाखों रुपए की फीसें अदा करते लेकिन उसके दीन की उसके ईमान की फिक्र नहीं। 4-6 साल के बाद बच्चा मुकम्मल एथियस्ट ना भी हो तो दीन के बारे में उसकी गैरत तकरीबन डेड हो चुकी होती, इल्ला कलील। हाँ अगर आप फॉलोअप करते, उसको दीन के साथ दीनदारों के साथ जोड़ के रखते, उसके लिए अच्छी सोहबत का एहतमाम करते, उसके साथ डिस्कशन करते हैं बेटे या बेटी के साथ, तब, वरना तालीमी इदारों के ऑब्जेक्टिव सिर्फ और सिर्फ बिजनेस है, पैसा है। दीनी जहन साजी, इस्लामी जहन साजी, ये उनके ऑब्जेक्टिव में से नहीं है, चुनाचे ये होगा भी नहीं। फरमाया कि फ़ारिसान हूँ, आप एराज करें ऐसी मजालिस, इनसे बचें, फ़ारिसान हूँ। फरमाया कि या तो आप ये करें कि वहाँ से उठ जाएं, या फिर ये करें कि किसी दूसरे शगल में लग जाएं,
या फिर यह कि उसके तरफ तवज्जो ही ना दें, या फिर यह कि बात का रुख मोड़ दें। मुख्तलिफ तरीके। अगर आपको मालो जान का खतरा है, अगर आपको लगता है कि वो समझेंगे कि डिसरिस्पेक्ट होगी, तो बैठें लेकिन बात का अंदाज बदल। लेकिन ऐसी सोहबत का याद रखिए किसी ना किसी सूरत में असर जो है वो ज़रूर होती है। इसलिए रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब से फरमाया, जब आप देखें, खिताब हुजूर से है लेकिन असल में तालीमन लिल उम्मा है, सिखाना उम्मत को मकसद। फरमाया हत्ता यखूज़ु फी हदीसिन गैरी, यहां तक कि वो लग जाए किसी और बात में, यानी जिसमें दीन का मामला ज़ेर बहस ना हो, इस्लाम के ऊपर क्रिटिसिज्म अब उनकी बहस से अलग हो चुके। तो फरमाया कि तब तक जो है वो आप उनकी तरफ तवज्जो ना दें, हत्ता यखूज़ु फी हदीसिन गैरी वा इम्मा युन्सियन्नका शैतान, और फरमाया कि अगर शैतान आपको भुला दे, आप ऐसे लोगों के मजलिस में चले गए किसी वजह से, फला तक़ुद बादा ज़िक्र, तो ना बैठें याद आने के बाद, माइल कौमी ज़ालिम ज़ालिम कौम के साथ। मुफस्सिरीन किराम रहमतुल्लाह ने यहाँ से अक्स किया कि यहाँ से ज़रूरी नहीं कि ख़ास मजलिस जहाँ पर कुरान मजीद का इस्तेहज़ा किया जा रहा हो या आयात का, बल्कि कुरान मजीद सिर्फ एक मिसाल बयान करते हैं, लेकिन वहाँ से जो अहकाम ड्राइव होते हैं वो बहुत उसके अंदर वो जनरल होते हैं। कोई भी ऐसी मजलिस शहादत ज़ोर कि जिसमें आपकी जो है वो दीनी अहकाम के खिलाफ आपकी जहनसाजी हो सकती है और इसी तरह से अकायद ख़राब हो सकते, ऐसी मजलिस को कहा गया शहादत ज़ोर। नाच गाने मजालिस रक़्स व सुरूद, पर मैं वहाँ से उठे, वमा अलल्लज़ीन यत्तक़ून मिन हिसाबिहिम, और नहीं है ऐसे लोगों पर कि जो तकवा इख्तियार करते हैं, मिन हिसाबिहिम मिन शय, दूसरे लोगों का हिसाब इनसे नहीं लिया जाएगा, वलाकिन ज़िक्र लअल्लहुम यत्तक़ून, लेकिन इनकी ज़िम्मेदारी ज़िक्र नसीहत करने, उनको बताने हक बात को हक तरीके से मुनासिब तरीके से उनको बताना इनकी ज़िम्मेदारी, वलाकिन ज़िक्र नसीहत करें, नसीहत आमेज गुफ्तगु इन्होंने करनी, बताने कि भाई ये अच्छा है ये बुरा है, उनको याद ध्यान नहीं करानी, ज़िक्र अगर याद ध्यान उनको याद ध्यान नहीं करना, लअल्लहुम यत्तक़ून, ताकि वो भी डर जाए राह रास पर आ जाए। वज़रिल्लज़ीन इत्तख़ज़ू दीनहुम लअबा वलहवा, और फरमाया कि आप छोड़ दें ऐसे लोगों को जिन्होंने अपने दीन को खेल और तमाशा बना रखा, लअबा वलहवा, खेल और तमाशा अपने दीन को जो है वो बना रखे, वग़र्रतहुम अल-हयात अद-दुनिया, फरमाया कि इनको दुनिया की ज़िंदगी ने इनको जो है वो धोखे में डाल दी। वज़क्किर बिही अंतुम सला नफ्सुम बिमा कसबत, फरमाया आप इनको याद करवाएं इससे पहले कि अपने नफ्स की ख्वाहिशात की वजह से जो इन्होंने कमाया है ये उसमें जकड़े ना जाए, गिरफ्तार ना हो जाए, उससे पहले पहले आप इनको नसीहत करते रहें। मुफस्सिरीन किराम रहमतुल्लाह फरमाते हैं लाइबम वलहवा, खेल और तमाशा दीन को बनाने का मतलब यह है कि इंसान अपनी नफसानी ख्वाहिशात को ही दीन बना ले, जिस तरह देखने में आते हैं हम में से अक्सर बेशतर लोग असल में कर क्या रहते हैं, कहने वाला सुनने वालों से ज्यादा मोहताज होते हैं, असल में होता है इत्तिबाए नफ्स है, लेकिन उसको पोर्ट्रे ऐसे कर देते हैं जैसे दीन की बात है। आखिर करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगों के ऊपर एक जमाना ऐसा आएगा, कुछ लोग तो टोटली जो है वो मादा परस्ती में चले जाते, फरमाया कि औरतें उनका किबला होंगी, दिरहम और दिनार उनका दीन होगी, इनकी खातिर सारा कुछ करने के लिए तैयार हूं, हवाई नफ्स शहवत परस्ती। फरमाया कि ये है दीन के साथ खिलवाड़, लाइबम वलहवा, दुनिया परस्ती, दीन के जरिए से दुनिया कमाना। फरमाया लैस लहा मिन दूनिल्लाहि वलीय्युन वला शफी, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त नहीं है ना ही कोई सिफारिश करने वाला, वलीय्युन वला शफी, ना कोई दोस्त ना ही कोई सिफारिश। व इन तअदिल कुल्ल अदलिल्लाहि खस्मिन, अगर ये अपने छूट जाने के लिए अपने आप को छुड़वाने के लिए सारा कुछ भी दे देंगे फिर ये ला युखस्मिन, इनसे नहीं लिया जाएगा, अव्वलन तो कुछ होगा ही नहीं। सूरह आले इमरान खुल खुला के कह रही है तीसरे बारे में, इन्नल्लज़ीना कफरू व मातु व हुम कुफ्फार, इस हाल में मरोगे, फरमाया फलन यक़ुला मिन अहदी मिल्लुल अर्ज़, जमीन भर के सोना भी ले आओ ना, वरन तो वहाँ पे कुछ होगा नहीं, वहाँ की करेंसी कुछ और है। फरमाया कि अगर वो दे भी दोगे ला युखस्मिना, नहीं लिया जाएगा। उलाइकल्लज़ीना उब्सिलू बिमा कसबू, ये वो लोग हैं जो कि जकड़े गए हैं पकड़े गए हैं उन चीज़ों के बदले में जो इन्होंने कमाया, लहुम शराबुम मिन हमीम, दहकता हुआ पानी है खोलता हुआ, फ़अज़ाबुन अलीम, और दर्दनाक अज़ाब है उसके बदले में जो ये कुफर करते।
रब्बुल इज्जत माफ़ फरमाए, समझ नसीब फरमाए।